भूकंप आने से थोड़ी देर पहले मछलियां अचानक ऊपर आ जाती है। डॉग्स रात को बिना वजह आसमान की तरफ देखकर बार्किंग करने लगते हैं। तो क्या एनिमल्स फ्यूचर फील कर लेते हैं? साइंटिस्ट कहते हैं एनिमल के सेंसेस हमसे ज़्यादा शार्प होते हैं। वो ग्राउंड वाइब्रेशन, एयर प्रेशर और इन्वायरमेंट के माइक्रो चेंजेस हमसे पहले पकड़ लेते हैं। साइंस के हिसाब से उनके पास कोई मैजिकल सिक्स सेंस नहीं होता, लेकिन उनके नेचुरल सेंसेस इतने पावरफुल होते हैं, लगता है जैसे वो फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हो। तो शायद हो सकता है नेचर उन्हें वार्निंग दे देती हो और वो तुरंत रिएक्ट कर देते हैं। तो आप क्या सोचते हो, एनिमल के पास सिक्स सेंस है या सुपर सेंसेस? कमेंट करो और सब्सक्राइब करो ऐसी और रियल मिस्ट्रीज के लिए।